नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको लगातार चल रही खांसी तुरंत बंद करने का उपाय बता रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, बदलाते मौसम के साथ साथ खांसी होना, गले में बलगम जमा होना, फेफड़ों में बलगम जमा होना, कभी कभी सूखी खांसी आना, कभी कभी कफ वाली खांसी आना, कैसी भी खांसी हो, अगर लगातार चल रही है, दवाइयों से फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो आज मैं आपको खांसी को तुरंत बंद करने का कारगर आयुर्वेदिक उपाय बता रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, लगातार चल रही खांसी कैसी भी हो, सूखी खांसी हो चाहे कफ वाली खांसी हो, सिर्फ 1 मिनट में तुरंत बंद करने का उपाय बता रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, इस उपाय को करने से तुरंत 1 ही मिनट में खांसी में आपको फ़ायदा होगा और गले में जमा बलगम, छाती में जमा बलगम तुरंत बाहर आ जाएगा। दोस्तों आइए जानते हैं, लगातार चल रही खांसी, सूखी खांसी हो चाहे कफ वाली खांसी हो, उसको बंद करने का नुस्खा। इसके लिए आपको कुछ ज़रूरी सामान चाहिए। आधा चम्मच आपको काली मिर्च का पाउडर लेना है, आधा चम्मच सेंधा नमक लेना है, 1 चम्मच अजवाइन का पाउडर लेना है और 5 चम्मच अदरक को कद्दूकस किया हुआ अदरक का पेस्ट लेना है और 5 से 6 चम्मच अंदाज से गुड़ लेना है और थोड़ा घी लेना है। यह नुस्खा कैसे बनाना है? इस नुस्खे को बनाने के लिए पहले कढ़ाई में गुड़ को पीस कर डालना है, उसमें थोड़ा पानी डालकर उसको गर्म करना है। जब गुड़ पिघलने लगे तब ये सारा सामान पिसा हुआ इसमें डालना है। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच सेंधा नमक, 1 चम्मच अजवाइन का पाउडर, 5 चम्मच अदरक का कस किया हुआ पेस्ट डालना है। इन सबको अच्छी तरह हिलाते रहना है। जब पानी जल जाए और वो गाढ़ा होने लगे, प्रवाही होने लगे, सब चीज़ मिला हुआ ये गुड़ का प्रवाही, तो उसको बंद करके गैस को नीचे उतार कर उसको किसी कांच के बोतल में या कांच की जार में भरना है। इसको प्लास्टिक के डिब्बे में नहीं भरना है।